भगवान जो करते हैं सब सही करते हैं। हाँ? जब वो हमें नूब बनाया है तो हमें तूने खुजली क्यों है प्रो बनने की। भगवान ने कुत्ते को कुत्ता बनाया तो कुत्ता तो कभी कोशिश करता नहीं कि वो हाथी बने। हाँ? तो ससुरा हम लोग ही क्यों कोशिश करते हैं कि हम प्रो बने। भगवान ने हमें नूब बनाया है तो कोई बड़े मकसद के लिए बनाया होगा। हाँ? कुछ तो सोचा होगा हमारे लिए। हाँ? हमें क्यों खुजली है प्रो बनने की। हम भी बहुत अच्छे हैं भाई, प्रो से भी अच्छे। क्या सोच है रे तेरी।